हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप लोग सब अच्छे होंगे, सब अच्छा करे होंगे। तो दोस्तों काफ़ी दिन हो गए कोई वीडियो नहीं आया था। एक्चुअल में लॉकडाउन चला था तो वीडियो नहीं आ पाया था। तो आज मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ। एक्चुअल में मैं जा रहा हूँ सर्विस सेंटर, और मेरी गाड़ी में जो प्रॉब्लम आ रही थी, ब्रेक शूज से आवाज़ आ रही थी, उसी को मैंने कंप्लेंट लिखवाई थी और उसके लिए कॉल आई है उन लोगों की कि वो चेक करवाने के लिए लेके आ जाओ गाड़ी को। तो मैं जा रहा हूँ सर्विस सेंटर, और सर्विस सेंटर में जाने के बाद पता चलेगा कि वो प्रॉब्लम ठीक होती है नहीं हो पाती। तो निकलते हैं सर्विस सेंटर। तो आज पहली बार गाड़ी चला रहा हूँ, जब से लॉकडाउन हुआ था गाड़ी नहीं चलाई थी मैंने। और जो एक चीज़ बता दूँ कि जो मेरे कैमरे का माउंट है ये टूटा हुआ है, तो जो व्यू है वो प्रॉपर नहीं मिल पा रहा होगा, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। आइडिया नहीं कौन सा रास्ता खुला है कौन सा नहीं। सर्विस सेंटर से पहले मैं जा रहा हूँ पेट्रोल भरवाने, क्योंकि पेट्रोल बिल्कुल ख़त्म हो चुका है गाड़ी में। और लॉकडाउन से पहले ही रिजर्व पर लग गई थी और तब से मैंने चला ही नहीं है। और उसके बाद जो मैं सर्विस सेंटर जा रहा हूँ, एक्चुअल में मेरी इसमें प्रॉब्लम चल रही है गाड़ी में। आपको शायद सुनाई दे रहा होगा, जैसे मैं ब्रेक मार रहा हूँ काफ़ी तेज़ आवाज़ आ रही है, ची ची की आवाज़ आ रही है। और उसी के लिए मैंने कंप्लेंट लिखवाई थी। लॉकडाउन के पहले से ही कंप्लेंट थी, और अचानक लॉकडाउन हो गया तो उसके कारण हुआ नहीं। तो फिर मैंने कॉल किया तो उन्होंने मुझे बुलाया है कि आइए चेक करा लेते हैं दोबारा से। और बाकी आज जब से लॉकडाउन पड़ा है तब से पहली बार मैं पेट्रोल भरवाने आया हूँ। तो आइडिया नहीं है कि कितने का पेट्रोल है, फ़िलहाल देखते हैं। 500 का पेट्रोल भरवा दिया मैंने, 500 का भरवाया पेट्रोल, और 7 लीटर टोटल पेट्रोल आया। तो फाइनली पहुंच चुके हैं हम टीवीएस के सर्विस सेंटर पे, और भीड़ तो दिख नहीं रही है। मैंने बात की हुई है, कॉल करके आया हूँ भाई। हाँ, ये जो वो सुनना चाहिए जो उसके पास 10 स्टाफ है या 5 स्टाफ है, अंदर ही काम हो रहा है इसके लिए। तो जॉब कार्ड मेरा बन चुका है और मैं निकल रहा हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि गाड़ी आज हो पाएगी मेरी। तो आऊँगा फिर से, देखते हैं। अगर तो आज हो पाई तो ये लोग कॉल कर देंगे मुझे, नहीं तो सैटरडे को, एक दिन छोड़ के ये सर्विस सेंटर खोला है तो सैटरडे को ही मिल पाएगी गाड़ी। तो मैं निकलता हूँ सर्विस सेंटर से, और जो भी अपडेट होंगे फिर आप लोगों को बता दूंगा मैं कि क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम सॉल्व आउट होती है नहीं हो पाती। तो जो भी प्रॉब्लम होगी वो बता दूंगा आपको। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ एक बार फिर से सर्विस सेंटर में, और मेरी गाड़ी भी यहाँ पे पहले से ही रेडी हो चुकी है। फ़िलहाल मुझे खाली बिलिंग वगैरह ही करवानी है। इन्होंने डिस्क प्लेट और जो ब्रेक पैड है दोनों चेंज कर दिए हैं। फ़िलहाल उसके लिए ये लोग अभी मुझे बता रहे हैं कि मुझे चार्ज पे करना पड़ेगा, क्योंकि मेरी गाड़ी थोड़ा सा ज़्यादा चल गई थी, और वो जो वारंटी पीरियड है 12,000 का वो क्रॉस कर चुकी थी। तो फिलहाल मैंने इनसे बात की है, क्योंकि मेरी कंप्लेंट पहले से चलती हुई आ रही है। 11,600 किलोमीटर पर जब मैंने सर्विस करवाई थी तब से ही कंटिन्यू प्रॉब्लम आ रही है। तो मैंने बात की है, और ये लोग अभी अपने सीनियर से बात करने गए हुए हैं ये लोग, और बात करने के बाद पता चलेगा कि ये लोग मुझे चार्ज करते हैं या ये वारंटी में ही ये पार्ट रिप्लेस करते हैं। तो वो जो भी चीज़ होगा वो उनके आने के बाद ही पता चलेगा। तो गाड़ी आ चुकी है घर पे मेरे, और मैं घर पे ले आए गाड़ी को। फिलहाल गाड़ी में आपको एक बार दिखा दूं, जो गाड़ी चल चुकी है 12,057 किलोमीटर चल चुकी है, और मतलब 58 किलोमीटर मान लीजिए, 12,058 किलोमीटर चल चुकी है। जस्ट वारंटी क्रॉस कर गई थी, लेकिन मेरी कंप्लेंट क्योंकि पहले से चल रही थी तो वारंटी के अंडर ही मैंने चेंज करवा लिया इसको। एक्चुअल में वो पहले मना कर रहे थे कि वारंटी निकल चुकी है। वो लोग इस चीज़ के लिए मुझे चार्ज करने के लिए कह रहे थे, लेकिन जब मैंने उनको अपनी कंप्लेंट दिखाई जो पहले से चलती आ रही थी, क्योंकि सर्विस सेंटर के बाद से कंटिन्यू प्रॉब्लम आई थी, ब्रेक पैड चेंज करवाए थे मैंने, और ब्रेक पैड चेंज करवाने के बाद मैं विद इन अ वीक फिर उनको विजिट किया तो उन्होंने मुझे ब्रेक पैड का रिप्लेसमेंट दिया था। उसके बाद फिर भी कंटिन्यू प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैंने उनके एक हफ्ते बाद ही फिर मैंने सर्विस सेंटर में जाके फिर कंप्लेंट लॉन्च करवाई, और उन्होंने मुझे इसके रिप्लेसमेंट के लिए बोला था, लेकिन तब तक लॉकडाउन चल गया। तो लॉकडाउन पर फिर मैं दोबारा जा ना सका। तो आज जब मॉर्निंग में ही वो उनकी कॉल आ गई थी कि वो इसके लिए चार्ज करेंगे,
तो फिर मैंने उनका पूरा सर्विस रिकॉर्ड वगैरह लेके गया उनके पास, और उन्होंने ये चीज़ मुझे करके दे दिया। जो मुझे चार्ज लगा, टोटल चार्ज डिस्क प्लेट और डिस्क पैड चेंज करने का, वो मुझे केवल 100 रुपये लगा। और 100 रुपये भी खाली इसलिए क्योंकि इसमें कुछ पार्ट्स शायद उनको बाहर से एक मैकेनिक अरेंज करना पड़ा था कुछ खोलने के लिए, तो उसका उनको पेमेंट करना पड़ा था 100 रुपीज़, तो मैंने उससे पे कर दिए। फ़िलहाल इसके साथ साथ मैं एक चीज़ बता दूं आपको कि अपाची में मैं आज अब तक मैं काफ़ी सारे चीज़ें मैं इसमें चेंज करवा चुका हूँ, और लगभग आप लोगों को यकीन ना हो तो मैं 12 से 15 हज़ार के आसपास का इसमें जो सामान है वो चेंज करवा चुका हूँ अंडर वारंटी। जिसमें इसकी सबसे बड़ा जो सामान था मेरा फ्रंट व्हील का जो रिम है वो मैं चेंज करवा चुका हूँ। साथ ही बहुत सारे आइटम हैं जो मैं चेंज करवा चुका हूँ, उसका एक लंबी लिस्ट है, तो उसका मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, बहुत जल्द बना दूंगा। और फिलहाल इस गाड़ी को मैं एक कंप्लीट पूरा लुक देने वाला हूं, तो उसका भी मैं एक वीडियो बहुत जल्दी लेके आने वाला हूं, जिसमें मैं इसका सैडल स्टे वगैरह इंस्टॉलेशन का मैं वीडियो बनाऊंगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो मेरा चैनल है इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी उसमें प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो बनाऊं आप लोगों को उसकी नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए और आप लोग वो वीडियो देख सकें। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड, जय हो।